Great denims are like finding a khazana. Hi, welcome to this Myntra Jeans haul where I found amazing denims under rupees 500. नहीं विश्वास हो रहा ना? मुझे भी नहीं हो रहा था मैंने गौतम. Let's begin. The first one is this pair of super wide leg jeans. It's a crossover between mom leg jeans and wide jeans. ये एक rope belt के साथ भी आता है, which is like very easy to tie and it's super high waisted crop tops के साथ भी पहन सकते हैं. The only issue is इसमें camel toe तो आ ही जाता है if you cross your legs or something, जो हर एक wide leg jeans के साथ problem होता है. But this is very high fashion like design and for this price it's a steal. इस jeans में पर pockets नहीं थे, आगे पीछे दो pockets हैं. Then I have the comfiest denim you will ever see in your life. These are jogger denims. Track pants तो हम सबको पहनना पसंद है, right? Like for lounging, movie nights, घर पे ऐसे walk के लिए निकलते हैं. And these are actual track pants, but not simply denim look. Denim material के भी है, पतला है material लेकिन cottonish है, तो sweat absorb भी कर लेगा. And it's not thick, so it won't make you uncomfortable. नीचे से भी gathering है, actual pockets भी है. I think अगर आपको denim normally पहनना पसंद नहीं है, skinny jeans पसंद नहीं है, ये definitely पसंद आएगी. Then we have a pair of paper bag jeans. Paper bag वैसे तो trend में आया था around 2 years ago and at that time Zara के paper bag jeans were the most viral. However, I found one under rupees 500. Crazy. काफी jeans Tokyo Talkies से है. I think they do great affordable fashion, especially for college going students. हमारे जमाने में नहीं था ऐसा. I feel like at least I didn't know Tokyo Talkies existed when I was in college. हम तो भाई विले पार्ले की street shopping पे depend होते थे all the Mithi Wale and NM kids. But talking about these denims, I wish ये नीचे से थोड़ी वाइड होती है क्योंकि ये जो ऐसे टेपर होती है ना थोड़ा सा वियर्ड लग रहा है कि थाई से इट्स लाइक नाइस एंड बैगी बट काफ से इट इज गेटिंग वेरी टेपर्ड. देन इट वुड बी एक्चुअली लाइक अ नाइस स्ट्रेट फिट पेपर बैग. बट आई अप्रिशिएट कि इसमें एक बेल्ट भी आता है विच इज डिटैचेबल, सो यू कैन यूज इट फॉर एनी अदर ड्रेस ऑल्सो. एंड अगेन ग्रेट वैल्यू फॉर मनी. मिंत्रा पे आयरन से ज्यादा रहती है, सो द प्राइसेस मे चेंज. सो इफ समथिंग इज वेरी एक्सपेंसिव ना आना, मैं इसका सिमिलर लिंक डेफिनेटली कर दूंगी इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स. नाउ पर्सनली आई लव वेयरिंग स्किनी जीन्स, स्पेशली बिकॉज मैं वो टाइट वाले स्किनी जीन्स नहीं पहनती. आई हैव गेन सम वेट, तो मैंने ना बड़े साइज में स्किनी जीन्स ऑर्डर करनी थी, सो आई वॉज वेरी हैप्पी टू फाइंड दिस इन दिस प्राइस रेंज. दिस इज अ सुपर स्ट्रेची फैब्रिक, इसलिए ये ना मुझे थोड़ी रिंकल्स दे रही है. आई नीड टू साइज डाउन इन दिस. बट दिस इज फ्रॉम द रोडस्टर. रोडस्टर के भी कपड़े काफी अच्छे लगते हैं मुझे. लाइक फॉर द प्राइस दैट वी पे, आई फील दैट दे डू लास्ट लॉन्ग इनफ इवन दो आई वेयर देम रेगुलरली एंड वॉश देम रेगुलरली. What I love is this must gradation. It's like it starts from a nice dark blue and it goes into this lighter blue like a bleached effect and then goes back into the dark blue. ये बहुत ही Levi's वाली vibe है. Normally उनकी I think 726 for the jeans number वैसी वाली vibe है. So if you like wearing skinny jeans, try a super stretchy one in your size, then you will find it comfortable and कुर्ते वगैरह के साथ तो बहुत अच्छी लगती है. Now one white jeans is mandatory in your wardrobe because this goes a lot with ethnic wear and western wear. Sun suddenly bahar aa gaya. This is a straight leg denim with a little bit of fraying at the bottom. Mujhe normally fraying itni pasand nahi aati, especially jab blue jeans mein light blue color ke dhage latakte hai na, I don't like that look. So because this is all white, I didn't mind it. And white jeans to वैसे भी इतनी जल्दी खराब हो जाती है बिकॉज यू नो डेली वेयर में तो बैठने के पहले थोड़ी ना हम मस्त इसको साफ करेंगे या पेपर बिछाएंगे, वी जस्ट सिट नॉर्मली. सो इट्स बेटर टू बाय लाइक अफोर्डेबल वाइट जीन्स अगर खुल के यूज करना हो तो. एंड दीज आर कम्फर्टेबल लेकिन दीज ऑल्सो गिव अ कैमल टो. लाइक वाइट लेग जीन्स में ये प्रॉब्लम परसिस्टेंट है, सो यू गिव अ लॉन्गर टॉप्स और कुर्तीज विद दीज.
Are you ready to see the cutest pair of jeans ever? So ये एक pastel pink pair of denim with white hearts and पहनने के बाद थोड़ी थोड़ी पजामा जैसी लगेगी लेकिन ये बहुत ज़्यादा cute है. I styled this with a plain white tank and I think it brings out the pop of the heart in the denim. बहुत ही cute and simple way से इसको style कर सकते हैं and I think this is a must have. Like एक quirky pair of jeans जो आपकी पर्सनैलिटी को डिपिक करे इज़ रियली फन टू स्टाइल. मैंने यही रेंज से पर्पल एंड वाइट चेक जीन्स भी ली थी एंड वो भी काफ़ी अच्छी टिकी. वो तो मुझे 800 की पड़ी थी, ये मिल गई इन अ गुड प्राइस. ट्रेंडी ट्राई करना था अगेन अ बिट ऑफ हाई फैशन. सो दीज आर अ पेयर ऑफ पैराशूट जीन्स. आई लव कि इसमें ब्रांडिंग भी काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीके से की गई है, प्योर सिल्वर रिफ्लेक्टिव मटेरियल. लेकिन दिस वॉज आउट ऑफ माई कम्फर्ट जोन. इतनी लूज जीन्स मैं नॉर्मली पहनती नहीं बिकॉज ऑलरेडी मैं पैर शेप हूँ. तो जब जीन्स और फ्लेयरी होती है ना, लोअर बॉडी और बड़ी लगती है एंड कभी कभी मुझे इनसिक्योर फील होता है अबाउट हाउ बिग माई थाइज आर. सो आई एम नॉट श्योर इफ आई बी कीपिंग दिस. मैं इसको रिटर्न करने का सोच रही हूँ लेकिन सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल तो ये थी अलॉन्ग विद द जॉगर जीन्स क्योंकि इतना रूम फ्रॉम द थाइज स्पेशली बैठने के बाद जब जीन्स कंफर्टेबल हो मतलब समझ जाओ इट्स अ गुड पेयर ऑफ जीन्स. एंड इफ यू लाइक रियली फ्लेयरी बॉटम्स ट्राई दिस, बहुत अच्छा. द कॉन्सेप्ट इज वेरी इंटरेस्टिंग. Last pair of jeans is a pair of black jeans. Did you think I'm not gonna include black jeans? Because that can't happen. लेकिन हेली स्टाइल में ही करेंगे, कुछ भी सिंपल सादा सा नहीं होगा. सो दीज ब्लैक जीन्स आई एम एक्चुअली वेयरिंग देम राइट नाउ, दैट्स व्हाई आई एम नॉट शोइंग इट टू यू इन द हैंड. एंड अगेन दे आर वेरी कंफर्टेबल. बैठने से भी मुझे बटन अभी नहीं खोलना पड़ रहा है. सो दे हैव अ कॉन्ट्रास्ट वाइट स्टिचिंग ऑन द साइड एंड ऑन द सीम्स एंड दैट हैज अगेन बीन वेरी वेरी ट्रेंडी. सो आई एम लाइकिंग लाइक द स्लाइट फ्लेयर एट द बॉटम. इट्स गोइंग वेल विद क्रॉप टॉप्स ऑल्सो. लाइक उसकी मिड वेस्ट काफी सही है. Found this video helpful because not only did I try to cover good jeans, I tried to cover हर एक jeans अलग style की and अलग purpose के लिए. So अगर video में मजा आया तो कितने सारे hauls है channel पे यार, don't miss them. Subscribe to the channel and give this video thumbs up. If you did not enjoy watching this video, bindaas give it a thumbs down. I will see you in a brand new video very very soon. Until then, goodbye.